बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। तमाम दोस्तों और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अगर आप घर में हैं और मीठा खाने को दिल कर रहा है और घर में कुछ नहीं है, तो आप ये इंस्टेंट मग केक जो है वो विद इन अ मिनट बना सकते हैं। तो आइए चलकर बनाना शुरू करते हैं इंस्टेंट मग केक। मग केक बनाने के लिए हम एक चाय पीने वाला मग लेंगे। आप चाय पीने वाला मग या घर में कोई भी छोटा मग हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस मग में हम 4.5 टेबल स्पून मैदे के डालेंगे और साथ ही 3.5 टेबल स्पून जो है वो पाउडर्ड शुगर डालेंगे। और इसके बाद इसमें 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर डालकर इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आपने छान कर इसमें डालनी है ताकि बैटर बनाते वक्त इसमें कोई गुठली ना बने। अब इसमें हम 1.5 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। घर में जो भी कुकिंग ऑयल हो वो आप इसमें डाल सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना। और 1/4 टीस्पून इसमें वैनिला एक्सट्रैक्ट डालेंगे। दूध के इसमें हम 3 टेबल स्पून ऐड करेंगे। दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, लेकिन दूध जो है हम इसमें आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक चम्मच ऐड करेंगे। तीसरा चम्मच दूध का डालकर उसे भी मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें अपनी चॉइस के कोई भी स्प्रिंकल्स डालकर इसमें मिक्स कर लें। और इसकी टॉपिंग जो है शुगर बॉल्स और स्प्रिंकल्स के साथ कर लेंगे। टॉपिंग करने के बाद इसे माइक्रोवेव में रखने से पहले इसकी साइड्स जो है इसे अच्छी तरह क्लीन करेंगे ताकि हमारा जो मग केक है वो अच्छी तरह बेक हो सके। अब इसे हम माइक्रोवेव में 1 मिनट के लिए रखेंगे। मग जो है वो माइक्रोवेव के मिडल में रखें ताकि उसे तमाम साइड से हीट जो है वो अच्छी तरह मिले। देखें 1 मिनट के बाद हमारा जो मग केक है वो रेडी है। देखें आपके देखने में ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। और आप देखें कि ये मग केक जो है वो बिल्कुल भी नहीं बैठा। तो अब इसे हम ट्राई करते हैं। देखें कितना सॉफ्ट है, बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही मज़ेदार केक बना है। और कोई भी बंदा ये गेस नहीं कर सकता कि आपने इसे माइक्रोवेव में बनाया है या ओवन में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही इंस्टेंट बनने वाला केक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें। ये आपकी तरफ से हमें एक सपोर्ट है और इससे हमारी जो वीडियो है उसकी रीच बढ़ती है। और चैनल पे अगर आप न्यू हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसके साथ दिया हुआ बेल आइकॉन का बटन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।